अय्यूब 13वां बाब। मेरी आंख ने तो ये सब कुछ देखा है, मेरे कान ने ये सुना और समझ भी लिया है। जो कुछ तुम जानते हो उसे मैं भी जानता हूं, मैं तुमसे कम नहीं। मैं तो कादरे मुतलिक से गुफ्तगू करना चाहता हूं। मेरी आरजू है कि खुदा के साथ बहस करूं, लेकिन तुम लोग तो झूठी बातों के घड़ने वाले हो। तुम सब के सब निकम्मे तबीब हो। काश तुम बिल्कुल खामोश हो जाते, यही तुम्हारी अकलमंदी होती। अब मेरी दलील सुनो और मेरे मुंह के दावा पर कान लगाओ। क्या तुम खुदा के हक में नाराजगी से बातें करोगे और उसके हक में फरेब से बोलोगे? क्या तुम उसकी तरफदारी करोगे? क्या तुम खुदा की तरफ से झगड़ोगे? क्या ये अच्छा होगा कि वो तुम्हारी तफ्तीश करे? क्या तुम उसे फरेब दोगे जैसे आदमी को? वो जरूर तुम्हें मुलामत करेगा अगर तुम खुफिया तरफदारी करो। क्या उसका जलाल तुम्हें डरा ना देगा और उसका रोब तुम पर छा ना जाएगा? तुम्हारी मारूफ बातें राख की कहावतें हैं, तुम्हारी फसीलें मिट्टी की फसीलें हैं। तुम चुप रहो, मुझे छोड़ो ताकि मैं बोल सकूं, और फिर मुझ पर जो बीते सो बीते। मैं अपना ही गोश्त अपने दांतों से क्यों चबाऊं और अपनी जान अपनी हथेली पर क्यों रखूं? देखो, वो मुझे कत्ल करेगा, मैं इंतजार नहीं करूंगा। बहरहाल मैं अपनी राहों की ताईद उसके हजूर करूंगा। ये भी मेरी निजात का बायस होगा, क्योंकि कोई बेखुदा उसके सामने आ नहीं सकता। मेरी तकरीर को गौर से सुनो और मेरा बयान तुम्हारे कानों में पड़े। देखो, मैंने अपना दावा दुरुस्त कर लिया है। मैं जानता हूं कि मैं सादिक हूं। कौन है जो मेरे साथ झगड़ेगा? क्योंकि फिर तो मैं चुप होकर अपनी जान दे दूंगा। फक्त दो ही काम मुझसे ना कर, तब मैं तुझसे नहीं छुपूंगा। अपना हाथ मुझसे दूर हटा ले और तेरी हैबत मुझे खौफजदा ना करे। तब तेरे बुलाने पर मैं जवाब दूंगा, या मैं बोलूं और तू मुझे जवाब दे। मेरी बदकारियां और गुनाह कितने हैं, ऐसा कर कि मैं अपनी खता और गुनाह को जान लूं। तू अपना मुंह क्यों छिपाता है और मुझे अपना दुश्मन क्यों जानता है? क्या तू उड़ते पत्ते को परेशान करेगा? क्या तू सूखे डंठल के पीछे पड़ेगा? क्योंकि तू मेरे खिलाफ तल्ख बातें लिखता है और मेरी जवानी की बदकारियां मुझ पर वापस लाता है। तू मेरे पांव काठ में ठोंकता और मेरी सब राहों की निगरानी करता है और मेरे पांव के गिर्द खत खींचता है। अगरचे मैं सड़ी हुई चीज की तरह हूं जो फना हो जाती है, या उस कपड़े की मानिंद हूं जिसे कीड़े ने खा लिया हो।